दोस्तों नथिंग ने ये दो फोन्स लॉन्च किए हैं, लेकिन आप एक गलती मत करना, इसमें से एक ही आपके लिए जबरदस्त फोन है। अगर दूसरा खरीदोगे तो अननेसेसरली आपके 5,000 रुपए चले जाएंगे। बताने वाला हूं क्यों, लेकिन उसके पहले सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, भूल जाते हैं लोग। वैसे 3A Pro एंड 3A के डिफरेंसेस के बारे में बात करूं तो कुछ नहीं दोस्तों, थोड़ा बहुत डिफरेंस है। इसमें एक पेरिस्कोप सेंसर आता है जो 3x आपको ऑप्टिकल देता है, ये आपको 2x देता है, 3x इन सेंसर जूम देता है, डिजिटल जूम। बट बाकी अगर देखा गया तो ज्यादा कुछ भी डिफरेंस नहीं है। हाँ, सेल्फी में भी 50 वर्सेस 32 है, बट अदर देन दैट डिस्प्ले के बारे में बात करूं, परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं, चिपसेट्स के बारे में बात